नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शेखर। आप देख रहे हैं इस वीडियो के अंदर मैं पोको X3 ये जो स्मार्टफोन है इसके अंदर साउंड टेस्ट करने जा रहा हूं। बीट टेस्ट, वोकल, साउंड रिकॉर्डिंग, हिंदी सॉन्ग सब कुछ इसके अंदर हम टेस्ट करने वाले हैं, तो वीडियो को देखते रहिए। तो फर्स्ट ये पे हम करने वाले हैं बीट टेस्ट। 20%, 50%, 100% वॉल्यूम पे हम सुनने वाले कैसा क्वालिटी, कैसा लो एंड हाई साउंड ये पे हमें सुनने को मिल जाता है। तो फर्स्ट ये पे 20% साउंड पे सुन लेते हैं। बहुत ज़्यादा लो साउंड है। अब 50%। अब 100%। तो 20% पे लाउडनेस बहुत ही ज़्यादा कम था, 50% पे ठीक ठाक था एंड 100% पे लाउडनेस बहुत ही बढ़िया था। 72 ये पे मैक्सिमम वॉल्यूम टच किया 100% वॉल्यूम पे। अगला होने वाला एक वोकल टेस्ट। 50 एंड 100% वॉल्यूम पे हम सुनने वाले कैसा साउंड क्वालिटी में सुनने को मिलता है। कोई मूवी वगैरह देख रहे हो, कोई डायलॉग वगैरह सुन रहे हो, यूट्यूब पे कोई वीडियो वगैरह देख रहे हो, तो उस टाइम कैसा साउंड क्वालिटी में सुनने को मिलता है। पीसी, डेस्कटॉप पीसी, PS4, Xbox, मोबाइल फोन सब कुछ डिवाइस के साथ सपोर्टेड है। भाई हेडफोन दे दो। अब 100% वॉल्यूम। जल्दी से। गेमिंग गेमिंग हेडफोन का वीडियो मैं 1 साल पहले बना था, उसमें थोड़ा सा अच्छा खासा रिस्पॉन्स आ गया था और उसका बॉक्स विद हेडफोन, लाल चमकता हुआ हेडफोन अभी मेरे पास है। कॉस्मिक बाइट GS410 इसका मॉडल नंबर, सर्च करोगे तो अभी भी शायद 1 नंबर पे होगा। तो फुल बॉक्स ये पे आप देख सकते हैं। एक्सा E9000 Pro 2-in-1 गेमिंग हेडसेट। तो ओवरऑल वोकल क्वालिटी एंड लाउडनेस वगैरह बहुत ही अच्छी तरीके है। लास्ट में मैं डिस्कस करता हूँ एक्चुअल क्वालिटी भी हमें कैसा सुनने को मिल गया। नेक्स्ट ये पे हम करने वाले इसका वॉइस रिकॉर्डिंग टेस्ट। तो देखते हैं कैसा साउंड क्वालिटी पे रिकॉर्ड कर पाता है। सेटिंग्स बार ये पे आप देख सकते हैं स्टैंडर्ड एंड फॉर्मेट, वेब फॉर्मेट में यहाँ पे ये क्लिक नहीं हो रहा है, बाकी इस फॉर्मेट में यहाँ पे रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो ये जो साउंड क्वालिटी यहाँ पे आप सुन सकते हैं, ये मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ पोको X3 के इंटरनल माइक से। तो आप समझ सकते हैं इसका साउंड क्वालिटी कैसा हमें सुनने को मिल रहा है। एंड अगर आप चाहते किसी और स्मार्टफोन के साथ इसका साउंड कंपैरिजन वगैरह मैं करूँ तो नीचे एक बार कमेंट करके जरूर बता देना। इस वीडियो में टोटल लाइक टारगेट है 800 लाइक, तो जल्दी से लाइक टारगेट को कर दो कंप्लीट। सेव। अब इसको सुन लेते हैं। तो ये जो साउंड क्वालिटी यहाँ पे आप सुन सकते हैं, ये मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ पोको X3 के इंटरनल माइक से। तो आप समझ सकते हैं इसका साउंड क्वालिटी कैसा हमें सुनने को मिल रहा है। एंड अगर आप चाहते किसी और स्मार्टफोन के साथ इसका साउंड कंपैरिजन वगैरह मैं करूँ तो नीचे एक बार कमेंट करके जरूर बता देना। इस वीडियो में टोटल लाइक टारगेट है 800 लाइक, तो जल्दी से लाइक टारगेट को कर दो कंप्लीट। मैं क्या करूं? क्या करूं? क्या करूं? क्या करूं? क्या करूं? क्या करूं? तुम्हें बारिश बड़ा याद करती है, तुम दे रही हो दिल में किसी और को जगह। ना चैन से जीने देगी, ना चैन से मरने देगी। तेरे इशारे के निमारी थोड़ी कचरी कवारी। पढ़ा है मेरी जान नजर से पढ़ा है। ओ दिल तोड़ के हंसती हो मेरा। और फर्स्ट ये हमने किया था बीट टेस्ट, लाउडनेस टेस्ट, जहाँ पे 72 डेसिबल के आसपास मैक्सिमम लाउडनेस ये पे पहुंच गया था। तो बीट वगैरह आप सुनना चाहते हो तो बहुत ही अच्छी तरीके का बीट बेस वगैरह ये पे आपको सुनने को मिल जाएगा। नेक्स्ट ये पे हमने किया था वोकल टेस्ट। कोई मूवी वगैरह अगर आप देख रहे हो, यूट्यूब पे कोई वीडियो देख रहे हो, तो बहुत ही अच्छी तरीके का वोकल क्वालिटी हमें सुनने को मिल जाएगा। तो डायलॉग वगैरह बहुत ही क्लियर क्रिस्टल साउंड के साथ यहाँ पे आउटपुट हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पे हमने किया था साउंड रिकॉर्डिंग टेस्ट, जहाँ पे मुझे अच्छा खासा जो नॉइज़ वगैरह थोड़ा सा आसपास में था, तो नॉइज़ वगैरह रिडक्शन करके बहुत ही अच्छी तरीके का साउंड का आउटपुट मुझे सुनने को मिल गया। कोई घर में अगर आप छोटा सा साउंड अगर आप रिकॉर्ड करना चाहते, कोई गाना वगैरह रिकॉर्ड करना चाहते, बहुत ही अच्छी तरीके का आउटपुट क्वालिटी यहाँ पे आपको मिलने वाला है। नेक्स्ट ये पे हमने किया था बॉलीवुड म्यूजिक टेस्ट,
जहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके का लाउडनेस तो ऑब्वियसली, बट रियलमी एंड रेडमी का जो प्रॉब्लम है वो थोड़ा सा ट्रिबल वगैरह थोड़ा सा ज़्यादा करके सुनाता है, तो वो थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम सुनने को मिल जाएगा। बट इसका लाउडनेस एंड मैक्सिमम वॉल्यूम पे बहुत ही बड़ी तरह कोई साउंड फटता नहीं है, बहुत अच्छी तरीके का आउटपुट ही हमें सुनने को मिलता है। तो ओवरऑल ट्रिबल थोड़ा सा ज़्यादा है, बेस ठीक ठाक है, मतलब ट्रिबल से थोड़ा सा अच्छी तरीके का बैलेंस नहीं करता बेस। ट्रिबल बेस बहुत अच्छी तरीके का मिक्सचर के साथ बैलेंस क्वालिटी का साउंड ये पे हमें सुनने को मिल जाता है। एंड ऑब्वियसली मैंने यहाँ पे 3.5 हेडफोन एंड वायरलेस हेडफोन दोनों के साथ भी ला के सुना, तो बहुत ही अच्छी तरीका हमें साउंड क्वालिटी सुनने को मिल जाता है। बेस वगैरह बहुत ही ज़्यादा तगड़ा आता है, तो आपको थोड़ा सा बेस का शौकीन है तो बहुत ही अच्छी तरीका क्वालिटी का बेस यहाँ पे आपको सुनने को मिल जाएगा। एंड उसके साथ ट्रिबल वगैरह बहुत ही मिक्सचर करके एक बैलेंस क्वालिटी का साउंड, जैसे मैंने आपको बताया लाउड स्पीकर में हमें सुनने को मिलता है सेम क्वालिटी का साउंड, बहुत ही बड़ी तरीके का साउंड ये भी हमें एयरफोन वायरलेस एंड 3.5mm दोनों के अंदर ही सुनने को मिल जाता है। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा लगा इस वीडियो को दिल खोल के दीजिए बड़ा सा लाइक, और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल SB डिजिटल को। और मैं आपकी वजह मिलता हूं नेक्स्ट और एक जबरदस्त वीडियो में, तब तक के लिए बाय।